हाय एवरीवन, वेलकम टू होटल स्पेशल। मैं आपकी होस्ट दोस्त भारती। आज हम बनाने जा रहे हैं कशैम। कशैम बनाने के लिए सामग्री, अब चलते हैं किचन में। मैंने पैन लिया है। पैन में मैंने 3 कप पानी डाला हुआ है। पानी को हल्का सा गर्म कर लीजिए। कशैम यूजुअली कोल्ड, कफ और थ्रोट इरिटेशन के लिए पिया जाता है। जैसे ही पानी गर्म हो जाए उसमें डालिए जिंजर पाउडर। अब ग्रेटेड अदरक भी डाल सकते हैं इसमें। जैसे ही हल्का सा और गर्म हो जाए उसमें डालिए काली मिरी। जिंजर पाउडर और काली मिरी आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा ले सकते हैं। अच्छे से मिक्स कीजिए। इसे आप ज़रूर ट्राई करना, बहुत बेनिफिट्स मिलता है। थोड़ा उबालने दीजिए। अभी दालचीनी डाल दीजिए और लौंग डाल दीजिए। थोड़ी देर और उबालने दीजिए। अभी जैस्मिन पाउडर डालना है। ये भी एक अच्छा हर्बल पाउडर है जो सर्दी खांसियों में हर्बल टी बनाया जाता है। इससे आप इसमें भी डाल सकते हैं। थोड़ी देर और उबालने दीजिए। थोड़ी देर के बाद प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। अभी गुड़ डाल दीजिए। गुड़ भी आप अकॉर्डिंग कम ज़्यादा ले सकते हैं। अच्छे से मिक्स कीजिए। जिन्हें शुरुआती सर्दी हो वो अगर ये पी ले तो उनका सर्दी कम हो जाएगा। अब गैस की फ्लेम बंद कर दीजिए। कशैम रेडी है। इसे आप दिन में 2 से 3 बार पी लीजिए। कीप सपोर्टिंग एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।